الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں جتنی مخلوقات کو پیدا کیا ان سب میں اشرف المخلوقات یعنی سب سے بہترین مخلوق ہم کو اور آپ کو یعنی انسانوں کو بنائے. انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے ایک دھڑکتا ہوا دل دیا, سوچنے سمجھنے کے لیے دماغ دیا اور اپنا کام خود سے انجام دینے کے لیے ہاتھ اور پیر دیا. عام طور پہ انسان کی زندگی اب جو ہے وہ 60 سال 70 سال کی زندگی ہے. شاید ہی کوئی ایسا ہوتا ہے جو 100 تک پہنچ پاتا ہے. 60-70 سال میں انسان پر کئی مرحلے آتے ہیں, کئی اسٹیپ آتے ہیں, لیکن عام طور پہ دنیا میں ہمارے اور آپ کے سماج میں 3 اسٹیپ اور 3 مرحلہ مشہور ہے اور جانا جاتا ہے. ایک مرحلہ بچپن کا ہے, دوسرا مرحلہ جوانی کا ہے, اور پھر تیسرا مرحلہ بڑھاپے کا ہے. انسان جب تک بچہ رہتا ہے تو اس کا ایک طرح سے کوئی ویلو نہیں. وہ کیا کر رہا ہے, کہاں جا رہا ہے, کیا کھا رہا ہے, کبھی کسی کے ساتھ ویسے ہی لڑائی جھگڑا کر لے, کبھی کسی کو گالی دے دیا, کبھی اور کچھ کام کر لیا. عام طور پہ بچوں کے کام کو اہمیت نہیں دی جاتی اور اس پر کوئی خاص توجہ اور خیال نہیں کیا جاتا. سب سے آخری مرحلہ اور اسٹیج بڑھاپا کا ہوتا ہے. آدمی جب بوڑھا ہو جاتا ہے تو اس کے بارے میں بھی مشہور ہے کہ بوڑھے لوگوں کا مزاج بچوں کی طرح سے ہو جاتا ہے. کب کون کام کیا نہیں کیا بھول جاتا ہے, اپنی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے دوسرے کا محتاج بن جاتا ہے. لہذا سماج میں بوڑھوں کو بھی کسی انقلابی کام کے لیے, کسی تحریک کے لیے, کسی ابھیان کے لیے عام طور پہ ان کو آگے بڑھایا نہیں جاتا, اور وہ خود بھی اس پوزیشن میں نہیں رہتے کہ ہم آگے بڑھ کے کچھ انقلابی کام کر سکیں. لے دے کے اب رہ جاتے ہیں جوان. جوان کا مطلب 15 سال کا بھی جوان ہے, اور جوان کا مطلب اس وقت تک کی عمر کا انسان جب تک وہ سوچنے کی اور کوئی کام کرنے کی فکر لینے کی اپنے اندر صلاحیت رکھتا ہو. ان کی عمر چاہے 45, 50, 55 ہو جائے, لیکن بہرحال ان کے ہاتھ میں شکتی ہو, دماغ میں سوچنے کی صلاحیت ہو اور سماجی کام کرنے کی اپنے اندر وہ شکتی اور مضبوطی پاتا ہو. تو یہ طبقہ نوجوانوں کا ہے, اور یہی طبقہ, یہی جماعت, یہی گروہ اور یہی نوجوان
आम तौर पे किसी तहरीक को लेकर आगे बढ़ता है और किसी अभियान को शुरू से आखिर तक पहुंचाने की कोशिश करता है, अपने अंदर सलाहियत रखता है। किसी कौम की तरक्की का मदार और बुनियाद उस कौम के नौजवानों पर होता है। अगर कौम के अंदर नौजवान बेदार थे, उनका दिलो दिमाग साफ और सुथरा रहे, उनके अंदर अच्छी सोच की सलाहियत हो, अपने आप को अच्छे रास्ते पर ढालने की, अच्छे रास्ते पर चलने की उसके अंदर क्षमता हो, तो समझ लीजिए कि आम तौर पे वो कौम कामयाब होती है और वही कौम तरक्की के रास्ते पर चलती है, गामजन होती है। लेकिन किसी कौम और किसी समाज के नौजवानों की सलाहियत को अगर बेकार कर दिया जाए, उनके अंदर नेकी के जज्बे को खत्म कर दिया जाए, अच्छे रास्ते पर चलने से उनको रोक दिया जाए या उनको गलत रास्ता दिखा दिया जाए, गलत कामों में और गलत सोच में उनको मुब्तला कर दिया जाए, तो फिर वो तबका जो नौजवानों का है वो तो बर्बाद होता ही होता है, उनके साथ साथ वो कौम और वो समाज भी बर्बाद हो जाता है। मुश्किल बात यह है कि इस वक्त हमारे और आपके मुल्क के जो हालात है, बल्कि अगर कहा जाए कि पूरी दुनिया के जो हालात है, ऐसे हालात में हम और आप जब अपनी निगाह दुनिया की तारीख पर या मौजूदा अकवाम पर दौड़ाते हैं, तो पता चलता है कि खास तौर पे मुस्लिम नौजवान ये टारगेट में हैं, इनको टारगेट करके और सही रास्ते से दूर करने की साजिश और प्लानिंग हो रही है। एक साजिश और एक षड्यंत्र, एक प्लानिंग तो वो है जो हमारे दुश्मनों की तरफ से होती है, लेकिन उसके साथ साथ हम सब के सब इसके जिम्मेदार हैं कि हम अपने समाज के नौजवानों की उतनी फिक्र नहीं कर पा रहे हैं जितनी फिक्र करना चाहिए। अभी कुछ दिनों पहले दारुल उलूम देवबंद में जो हमारा और आपका मरकज है दीन के एतबार से, हमारे बड़े बुजुर्गान दीन और अकाबरीन जिस इदारे के साथ ताल्लुक रखते हैं, और हम और आप भी अपने आप को उसी इदारे से जोड़कर रखते हैं, पूरी दुनिया में दीनी काम अगर आप निगाह डालेंगे तो किसी न किसी तरीके से दारुल देवबंद का ही फैज है। वहां के असातिज़ा ने, टीचर्स ने और वहां के जिम्मेदारों ने एक मीटिंग की और उसमें इस बात पर गौर किया गया कि खास तौर पे मौजूदा जमाने में मुस्लिम नौजवान गलत रास्ते पर ज्यादा जा रहे हैं, दीन और शरीयत के रास्ते को छोड़कर या दीन पर चलते हुए गुनाहों के काम में भी बहुत ज्यादा मुब्तला हो रहे हैं। लिहाजा दारुल देवबंद के असातिज़ा ने, वहां के जिम्मेदारों ने एक प्लान बनाया, मंसूबा बनाया कि जगह जगह पर जाकर और नौजवानों की इस्लाह की, नौजवानों के अंदर दीनी बेदारी को पैदा करने की कोशिश की जाए। इसी तरह से जमीयत उलमा हिंद ने दिल्ली के अंदर अपने जिम्मेदारों को लेकर इस पर मीटिंग की और जगह जगह पर ये प्रोग्राम, ये काम अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हो चुका है। अभी एक हफ्ता पहले तंजीम मदारिस कौमिया का जो हेड ऑफिस है नील बागान, वहां पर आसाम के तकरीबन तमाम मदरसों के, बड़े बड़े मदरसों के असातिज़ा जिम्मेदार वहां जमा हुए थे और वहां पर भी बाज़ाब्ता ये तजवीज ली गई और ये मंसूबा पेश किया गया कि हम अपने नौजवानों को
सही रास्ते पर कैसे ला सकते हैं, खास तौर पे वो नौजवान जो अखलाकी तौर पर अपने कैरेक्टर के हिसाब से थोड़ा सा दीन इस्लाम के रास्ते से दूर हटते जा रहे हैं। मिसाल के तौर पे नौजवानों के अंदर नशाखोरी, मंशियात जिसको बोला जाता है उर्दू में, यानी शराब पीना, भंग खाना, टैबलेट का इस्तेमाल करना, नशे की चीजों को इस्तेमाल करने का रिवाज आम हो रहा। मिसाल के तौर पे नौजवानों के अंदर इस मोबाइल की वजह से, इंटरनेट की वजह से गलत फिल्मों को देखना, गलत वीडियोस को देखना और फिर उसी को फॉलो करना, इसका रिवाज बढ़ता जा रहा है। इसी तरीके से अपने मां बाप की जितनी ताजीम और इज्जत होनी चाहिए, उस तरह से अपने मां बाप का ख्याल न रखना और होटलों में अपना वक्त बर्बाद करना, अड्डेबाजी करना, खामखा रातों में इधर उधर घूमना फिरना, ये चीज भी नौजवानों के अंदर आम होती जा रही है। ये तो लड़कों का हाल है। थोड़ा सा लड़कियों की तरफ अगर जाएं तो उनके अंदर भी पहले जिस तरह से पर्दा करने का रिवाज था और घर के काम में ज्यादा मशगूल रहना, घर के काम के बारे में जितना टेंशन लेने का उनके अंदर आम तौर पे रिवाज था, अब उसके अंदर भी कमी होती जा रही है। पर्दे से हटकर थोड़ा सा हुरियानियत, चुस्त लिबास पहनना या ऐसा लिबास पहनना जो इस्लाम जिसको कम से कम पसंद नहीं करता है, ये चीज आम होते जा रही है। इन्हीं सब चीजों पर बाज़ाब्ता मीटिंग हुई और उसमें ये बात तय पाई कि कोशिश किया जाए हर मस्जिद के इमाम साहब को और उस मस्जिद के खास तौर पे दावत और तबलीग के जो साथी है उन हजरात को लेकर और गांव के अंदर, महल्ले के अंदर टारगेट बनाकर कि फला नौजवान लड़का है वो थोड़ा सा सही रास्ते से थोड़ा सा हटा हुआ है, उनके पास, उनके गार्जियन के पास जाया जाए और बड़े ही प्यार मोहब्बत से, दोस्ती के माहौल में, नफरत के माहौल में नहीं, उन पर कोशिश की जाए, मेहनत की जाए, बार बार उनको समझाया जाए। अल्लाह करे कि इन हजरात की मेहनत कामयाब हो जाए और अगर बिगड़ा हुआ नौजवान अपने गुनाह से बाज आकर सही रास्ते पर आ जाता है तो याद रख लीजिए कौम का नौजवान वो तबका होता है कि अगर वो सही हो जाए तो इंशाअल्लाह ये कौम भी तरक्की करेगी और ये कौम भी आगे बढ़ेगी। सबसे बड़ी बात ये है कि हमने और आपने अपने आप को, खास तौर पे हमारे जो नौजवान साथी है, हमने अपने आप को वही इलाही से यानी कुरान करीम से अपने आप को काट लिया, दूर कर लिया। या तो हम ये समझते हैं कि ये 1400 साल पहले की किताब है, ये सिर्फ तिलावत की किताब है, झाड़ फूक दुआ दरूद की किताब है, कोई मर जाए तो दो चार सूरत पढ़ के ईसाले सवाब कर दो, बस ये ईसाले सवाब की किताब। मेरे नौजवान साथियों, कुरान करीम को अल्लाह ताला ने सिर्फ तिलावत के लिए और रीडिंग के लिए नहीं नाजिल किया, बल्कि कुरान करीम का सबसे बड़ा वस्फ और खूबी जो बयान किया गया है वो है हुदल लिन्नास, लोगों के लिए, तमाम इंसानों के लिए ये हिदायत है। अब हिदायत हमको और आपको कुरान से कैसे हासिल होगी, कुरान करीम की बातों पर हम और आप कैसे चल पाएंगे, या कुरान करीम ने जो रास्ता दिखलाया है वो रास्ता हमारे सामने कैसे खुलेगा, इसके लिए हमको और आपको कुरान करीम को समझना पड़ेगा। कुरान करीम को समझना पड़ेगा। अल्लाह का फजल है कि आज कुरान करीम का जो मीनिंग, कुरान करीम का ट्रांसलेशन, कुरान करीम का तर्जमा दुनिया की तकरीबन 1800 लैंग्वेज में हो चुका है। 1800
800 भाषा में पुराने करीम का तर्जमा और ट्रांसलेशन पाया जाता है। हम और आप अगर कोई जबान नहीं जानते हैं, बंगला जबान को जानते हैं, आसामी जबान तो जानते हैं, अल्लाह के वास्ते मेरे नौजवान साथियों, जैसे आप बिजनेस के लिए वक्त निकालते हैं, जैसे आप अपने घर के फैमिली मेंबर के लिए इंजॉय करने के वास्ते वक्त निकालते हैं, मार्केटिंग के लिए वक्त निकालते हैं, चाय की दुकान पे जाने के लिए वक्त निकालते हैं, रिश्तेदारों के साथ मिलकर बातें करने के लिए वक्त निकालते हैं, अच्छी बात है। इसी तरह से कम 10 मिनट 24 घंटे में 10 मिनट कुरान करीम पढ़ने के लिए, और वो भी सिर्फ रीडिंग नहीं बल्कि रीडिंग के साथ साथ उसका मीनिंग, उसका अर्थ, उसका ट्रांसलेशन पढ़ने के लिए वक्त निकालिए। आपको कुरान करीम में नौजवानों के भी वाकयात मिलेंगे। आप जिस एज में हैं, आप जिस उम्र में हैं, उस उम्र के लोगों के भी हालात मिलेंगे। कुरान करीम के अंदर 15वें पारे में एक सूरत है, सूरतुल कहफ। आज जुमे का दिन है, जुमे के दिन सूरह कहफ पढ़ने की बड़ी फजीलत है। कितनी फजीलत आप लोग जानते हैं, कभी मौका मिला तो मैं भी बयान करूंगा। ये जो कहफ का वाकया है, कहफ के माने हैं गार, जैसे कि गारे सौर, गारे हिरा, इसी तरह से कहफ के माने हैं गार। कुछ नौजवान थे और वो बड़े बाप के बेटे थे, बादशाह के, वजीर के, मंत्री के, मिनिस्टर के बेटे थे। उन लोगों ने देखा कि एक जगह पर मेला लगा हुआ है और लोग खूब इंजॉय कर रहे हैं, और उसके साथ साथ वहां पर बुतों की पूजा भी हो रही है, लोग बुत की परस्तिश कर रहे हैं। तो इन नौजवानों को अल्लाह ने सही समझ दी, दिमाग दिया। उनमें से एक नौजवान वो अपनी कौम के इन तमाम प्रोग्राम से हटकर और एक दरख्त के नीचे आकर बैठ गया। इसी तरह से दूसरा नौजवान, तीसरा नौजवान, कई नौजवान आ गए, लेकिन कोई किसी के आने का मकसद नहीं जानता था। तुम क्यों आए, वो क्यों आया, वो क्यों आया। जब वो कई लोग हो गए तो बाद में आपस में ये मशवरा किया, यानी बाद में गुफ्तगू हुई कि भाई मैं तो आया, तुम यहां पर क्यों आए, तुम यहां पर क्यों आए। एक ने हिम्मत करके पूछा तो एक ने जवाब दिया कि असल में ये लोग जो बुत की पूजा कर रहे हैं और ये इंजॉय कर रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, हमको ऊपर वाले ने तो इन सब कामों के लिए पैदा नहीं किया, हमको तो ऊपर वाले ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया था, और ये लोग खामखा फालतू और वाहियात में लगे हुए हैं, इसलिए उन लोगों से हटकर हम यहां आ गए। सबने कहा हम भी तो इसीलिए आए, हमको ये काम, बर्बादी वाला काम, फालतू काम अच्छा नहीं लगता। बुतपरस्ती हो, शराब खोरी हो, नशा का इस्तेमाल करना हो, ये सब अच्छा नहीं लगता, इसलिए हम उनसे हटकर यहां आ गए। बाद में बादशाह को पता चला कि कुछ लड़के ऐसे हुए हैं जो हमारे रास्ते से हटकर दूसरा रास्ते पर जा रहे हैं। तो उन लोगों को बुलाया और उनको समझाने की कोशिश की, लेकिन उन लोगों ने साफ तौर पर जवाब दिया कि नहीं, आपका जो ये तरीका है, ये तरीका गलत है, ये बुतपरस्ती का गुनाह का तरीका, हम इस तरीके पर नहीं कर सकते। बादशाह ने उनको जान से मारने की धमकी दी, उनके बदन का कपड़ा उतरवा लिया और कहा तुमको कुछ दिन सोचने की और चिंता करने की मैं मोहलत देता हूं, तुम लोग सोच कर उसको बताओ। जब उन्होंने देखा कि हमारी जान चली जाएगी तो अपने देश को छोड़कर दूसरी जगह चले गए और डाकर के कार में छूट गए। ये एक वाकया मैंने आपको बताया। इस तरह के बहुत सारे वाकयात है कुरान करीम में। मैं सिर्फ और सिर्फ मेरे नौजवान साथियों, आप लोगों को कहना चाहता हूं कि आप बिल्कुल इस समाज के करीम हैं। आप अपने समाज को जिधर ले जाना चाहेंगे समाज उधर ही जाएगा। आप अपने इलाके को, अपने गांव को जिस रंग में रंगना चाहेंगे आप ही इसकी सलाहियत रखते हैं। खुदा न खास्ता अगर आपने नशाखोरी में, शराब पीने में और क्या बोलता है, गुटखा वगैरह में अपनी पूरी जिंदगी बर्बाद कर दी, दोस्तों की मजलिस में भी जाकर वही, घर में आकर भी वही,
बाजार से टैबलेट लेकर आए और रात में टैबलेट खाकर सोए, आपकी सोच वहीं रह जाएगी और मैं मस्जिद में बैठकर कहता हूं आहिस्ते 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 आपका समाज नीचे गिर जाएगा। और गैर भी, ये दुश्मन, ये हुकूमत भी यही चाह रही है। अभी कुछ दिनों पहले आपके भुजाई के आसपास का वाकया है, दो लड़के को कुछ ड्रग्स लेकर पाया, उनके पास कुछ नशे की चीज मिली, तो पुलिस ने, मुसलमान एक लड़का था और एक गैर मुस्लिम था, मुसलमान लड़के से कुछ माल उल लिया और उसको छोड़ दिया, और जो गैर मुस्लिम लड़का था उसकी जबरदस्त पिटाई की कि कमबख्त तू ये काम क्यों करता है, तुमको तो स्कूल कॉलेज में जाना चाहिए, इस सब काम में क्यों पड़े हुए हो। तो हुकूमत ये चाहती है कि मुसलमान नौजवानों को इन सब चीजों में फंसा दो ताकि वो सोचने की सलाहियत उसकी खत्म हो जाए, कौम के बारे में चिंता करने की उनके पास फिक्र ही ना रहे। मेरे नौजवान साथियों, होशियार हो जाओ वरना आप भी बर्बाद होगे, ये कौम भी बर्बाद होगी, ये मोहल्ला, ये समाज भी बर्बाद हो जाएगा। आप सही रास्ते पर आ जाइए, अल्लाह से दुआ करते हैं और इंशाअल्लाह इमाम साहब दावत तबलीग के साथियों को लेकर, जलालिया के असातिज़ा भी अल्हम्दुलिल्लाह सब साथ में है, इंशाअल्लाह ये काम हम लोग करेंगे। और आप लोगों की ताऊर, आप लोगों की नुसरत और आप लोगों की मदद चाहिए। हम चाहते हैं कि हमारा समाज गुनाहों से बिल्कुल पाक हो जाए, इंशाअल्लाह करेंगे।